दिस इज़ 512 हर्ट्ज ऑफ ट्यूनिंग फोक। इसमें हमको पेशेंट का बोन कंडक्शन कंपेयर करना होता है एग्जामिनर के कंडक्शन से। अगेन हमको इसको हिट करना है, स्टेम से पकड़ना है, पेशेंट के बोन में रखना है। यदि उसको वाइब्रेशन फील होना बंद हो जाए, उसको कहना कि वो इंडिकेट करे। बंद हो गया? हाँ हो गया। जब पेशेंट को बंद हो जाए तो उसको एग्जामिनर के ऊपर रख के करना है। यदि पेशेंट को बंद हो चुका था और एग्जामिनर को भी नहीं सुनाई दे रहा है, इट मीन्स कि ये नॉर्मल है। लेकिन यदि पेशेंट को सुनाई दे रहा है और एग्जामिनर को सुनाई नहीं दे रहा है, इट मीन्स कि पेशेंट का बोन कंडक्शन मोर देन एग्जामिनर है। इट मीन्स दिस इज़ द एयर कंडक्शन डिफेक्ट, कंडक्टिव डेफनेस। और यदि पेशेंट का को बंद हो गया और एग्जामिनर को भी सुनाई दे रहा है, मतलब एग्जामिनर का बेटर बोन कंडक्शन है, इट मीन्स दिस इज़ द सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस।